Greetings of the day, I Chavi Gupta welcome you all in today's session. In the previous session, we have studied about what is cell, types of cells that is unicellular and multicellular. In unicellular cell, we have studied about that is a cell which has only an organism which has only single cell, example amoeba, and multicellular is an organism which contains more than one cell to perform their function in a well-defined manner. Okay, after that we have seen that what are the components of cell. Now, we will continue our topic with components of cell. Now, we will see that what are the components of cells. The first component of cell is your nucleus. Then you have cell wall. Then you have cell membrane, and then you have cell organelle. Okay, these are the components of cells that you have seen in the previous video. Now we will see what are the components of cell. That the first one is your nucleus. Now, what is a nucleus? Nucleus is a large spherical organelle present in all the cells. Remember that this organelle, that is nucleus, is present in every cell, either unicellular or is multicellular. The form may vary, but it will present in every cell. Now, in animal cell, now what is the second point? That in animal cell, nucleus lies in the center of the cell. Jo apka nucleus hai wo center mein hoga, animal cell ke andar. But in plant cell, it will lie on the periphery. Periphery means if this is a diagram of a plant cell, so this outer border, ये जो आपकी outer border है, this is your periphery, okay? So corners जो होते हैं हम उसे periphery बोलते हैं. तो इसके आसपास आपका nucleus present होगा. So this small dot is your nucleus, which is present near the periphery, okay? Now the next point is nucleus is the largest organelle in a cell. Nucleus largest organelle है आपकी cell में. Now it can be stained. Stain means कि जब भी हम कोई observations करते हैं, कोई experiment करते हैं biology में, हमें वो organelle या वो system या वो organism clearly visible हो, तो हम उसमें colored solutions डालते हैं. That colored solution means stain. Okay? So हम इसको stain करते हैं ताकि हमें microscope में वो easily visible हो जाए. Now the next point is the nucleus is the control center of eukaryotic cells. Why it is eukaryotic cell? Because in prokaryotic, eukaryotic means जिसके अंदर nucleus properly well defined है. Prokaryotic cells होते हैं जिसमें nucleus properly defined नहीं होता. Okay? Now nucleus क्या है? इसमें control center होता है. क्यों? क्योंकि इसमें आपके पास chromosomes होते हैं, genes होते हैं, DNA होता है, जो आपके actions को के लिए responsible होता है. आप वर्क कैसे करेंगे, आप कौन सा हैंड रेज करेंगे, ठीक है, आपको किस टाइम पे कौन सा एक्सप्रेशन देना है. लाइक सपोज आपके पास सपोज करो कि आपको आपके बर्थडे पे आपको एक वॉच गिफ्ट मिली है, ठीक है, एंड आप वैसे ही वॉच सोच रहे थे कि आपको लेनी है. सो आपको एक्सप्रेशन क्या है कि आप बहुत खुश हो जाएंगे. तो वो एक्सप्रेशन किसकी वजह से आया? आपका न्यूक्लियस की वजह से आया. ओके, नाउ द नेक्स्ट इज द स्ट्रक्चर ऑफ द न्यूक्लियस. हमने न्यूक्लियस की इंफॉर्मेशन तो पढ़ ली, बट नेक्स्ट पार्ट इज कि न्यूक्लियस के स्ट्रक्चर में क्या क्या आता है. दैट इज योर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. द फर्स्ट इज न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, सेकेंड इज क्रोमोसोम, थर्ड इज न्यूक्लियोप्लाज्म, एंड द फोर्थ वन इज न्यूक्लियोलस. नाउ सी द डायग्राम. आपको फर्स्ट डायग्राम में दिख रहा है, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस. यू कैन सी दिस टू मेम्ब्रेन, first one and then the second one. Okay, this is the second membrane, this is the first membrane. Then you can see the gap, then you can see a pink color thread like structures, and then you can see a pink color circular structure. These are the main components that you can see in the structure of a nucleus. Now this first, jo aapko first membrane dikh rahi, this is known as outer membrane of the nucleus. Then सेकेंड मेम्ब्रेन आपकी इनर मेम्ब्रेन होती है. देन आपको यहाँ पे स्पेस दिख रहा है, हर एक मेम्ब्रेन जो फोल्ड है मेम्ब्रेन के, वहाँ पे आपको स्पेस दिख रहा है. दिस स्पेस इज नोन एज न्यूक्लियर पोर. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ न्यूक्लियर पोर?
न्यूक्लियो पोर क्या करता है बेटा, जितना भी आपने स्ट्रक्चर सिंथेसाइज किया, आपने जो भी कुछ सिंथेसाइज किया है न्यूक्लियस के अंदर, वो सारा न्यूक्लियो पोर के थ्रू ट्रांसफ़र होगा, वो सारा न्यूक्लियो पोर के थ्रू ट्रांसफ़र होगा जहाँ पे उसकी टारगेट साइड है। मीन्स न्यूक्लियस से निकलेगा, आपने सपोज़ करो आपने कोई प्रोटीन सिंथेसाइज किया है, ठीक है। अब जो वो प्रोटीन सिंथेसाइज हुआ है वो न्यूक्लियस के अंदर सिंथेसाइज हुआ है, तो प्रोटीन न्यूक्लियस से बाहर निकल के कहाँ जाएगा, आपका सेल के अंदर जाएगा, ठीक। तो किसकी हेल्प से जाएगा, न्यूक्लियर पोर की हेल्प से जाएगा। अब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मैंने आपको बता दिया, देन यू कैन सी दिस पिंक कलर स्ट्रक्चर्स, दिस पिंक कलर स्ट्रक्चर्स आर योर क्रोमोसोम्स। एक्चुअली में क्रोमोसोम्स क्या है, आपका डीएनए रेप्लिकेशन साइट है, या डीएनए कंटेन करते हैं, जीन कंटेन करते हैं, आप कुछ भी लगा लीजिए। अभी क्रोमोसोम क्या, आपका थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर आपकी एक्चुअल इन्फॉर्मेशन स्टोर होती है। आपकी एक्चुअल इन्फॉर्मेशन का मतलब है, हम कहते हैं कि हम अपने पेरेंट्स की तरह दिखते हैं। सबने सुना है कि आपके ग्रैंड पेरेंट्स कहते हैं कि आपकी आईज़ या आपकी नोज या आपके ईयर्स या आपके हेयर्स का टेक्सचर वो आपके पेरेंट्स से रिजेंबल करता है, या आपके फादर से रिजेंबल करता है, या आपकी मदर से रिजेंबल करता है। दैट मीन्स दैट वॉज ऑल बिकॉज ऑफ द क्रोमोसोम, कि आपका कौन सा जीन आपके फादर से आया है, कौन सा जीन आपके मदर से आया है, ठीक है। तो वो जीन कहाँ पे लोकेट है, आपका क्रोमोसोम के अंदर लोकेट है, ठीक। सो इसीलिए क्रोमोसोम को कहा जाता है आपका टाइनी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स, जो आपकी इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करता है फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन। ओके, नाउ नेक्स्ट इज कि जो भी इन्फॉर्मेशन सिंथेसाइज हुई है वो इन जीन्स के अंदर है, इन क्रोमोसोम्स के अंदर है। वो किसने सिंथेसाइज किया, आपकी न्यूक्लियोलस ने सिंथेसाइज की। किसने की, न्यूक्लियोलस ने। तो न्यूक्लियोलस आपका मेन सेंटर बॉडी है जो सारे फंक्शंस को प्रॉपरली देखता है, ठीक। अब जो भी इन्फॉर्मेशन सिंथेसाइज हुई वो आपने न्यूक्लियर पोर के थ्रू बाहर भेजती। अब ये न्यूक्लियस कहाँ है, सेल के अंदर है, तो वो इन्फॉर्मेशन कहाँ आ जाएगी, आपकी सेल में आ जाएगी। देन सेल के बाद जहाँ पे भी उसे जाना है, लाइक ब्रेन पे जाना है, ब्रेन पे जाएगा। आपकी हाइट इंक्रीज करनी है तो आपके हाइट इंक्रीजिंग ऑर्गन्स पे जाएगा, ठीक। सो ये स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस का विद देयर फंक्शंस। नाउ द नेक्स्ट कंपोनेंट इज योर सेल वॉल, नेक्स्ट कंपोनेंट इज योर सेल वॉल। अब सेल वॉल क्या है, बेसिकली ये नॉन लिविंग कंपोनेंट है। क्या है, नॉन लिविंग कंपोनेंट है जो आउटर मोस्ट कवरिंग होती है सेल की। बट दिस आउटर मोस्ट कवरिंग ऑफ सेल इज इन प्लांट सेल, एनिमल सेल में सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती, क्लियर है। ये क्या करता है, आपको शेप प्रोवाइड करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है टू द सेल एंड इट्स ऑर्गेनली। आपने देखा होगा जब प्लांट न्यूबॉर्न होता है, जब प्लांट ग्रीन कलर का होता है, जब उसकी स्टेम ग्रीन कलर होती है, वो फ्लेक्सीबल होती है, ठीक है। बट जैसे ही वो प्लांट ग्रो कर जाता है, ब्राउन कलर की स्टेम में कन्वर्ट होता है, वो बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल नहीं रहती। दैट मींस कि वो सेल वॉल डेवलप हो चुकी है प्रॉपरली, एंड वो उसे सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है एंड प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही है विद फ्रॉम एनवायरनमेंट, क्लियर है। नाउ दिस सेलुलर कंपोनेंट इज प्रेजेंट एक्सक्लूसिवली, सी एक्सक्लूसिवली इन यूकैरियोटिक प्लांट्स, फंगई एंड फ्यू प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। किसी किसी सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म्स में ये फंक्शन प्रेजेंट है, डोंट वरी, बट मेजरली ये आपका प्लांट्स और फंगई में प्रेजेंट होता है, ओके। नाउ नेक्स्ट कंपोनेंट इज अवर सेल मेम्ब्रेन, नेक्स्ट कंपोनेंट इज अवर सेल मेम्ब्रेन। अब सेल मेम्ब्रेन क्या है, बाउंड्री बिटवीन अ सेल। सपोज दिस इज योर सेल, एक सेकेंड क्लास, सपोज मैं यहाँ पे बना रही हूँ आपको छोटा स्ट्रक्चर, ये आपका सेल है, ठीक। एक मिनट, नाउ यू कैन सी एक ये है और एक ये वाली आउटर कवरिंग है, ओके। नाउ दिस इज योर सेल मेम्ब्रेन, दिस इज योर सेल मेम्ब्रेन, एंड दिस वन जो आउटर लेयर बनाई हमने, दिस इज योर सेल वॉल, क्लियर। अब क्या है कि इसके अंदर
सेल मेम्ब्रेन के अंदर सारी सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट है। सेल मेम्ब्रेन के अंदर आपकी सारी सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट है। तो एक्चुअल में क्या होता है आपके पास, जब आप देखते हैं यहाँ पे, ये आपकी सेल वॉल है, ये आपकी सेल मेम्ब्रेन है। सेल मेम्ब्रेन के अंदर सारी ऑर्गेनेल्स न्यूक्लियस प्रेजेंट है। ओके, तो फर्स्ट पॉइंट क्या कहता है, द सेल मेम्ब्रेन इज द बाउंड्री बिटवीन अ सेल एंड द आउटसाइड वर्ल्ड। सी द बाउंड्री बिटवीन अ सेल, ये सेल है, सेल के पास ये बाउंड्री आ गई, दिस बाउंड्री इज योर सेल मेम्ब्रेन, और ये बाहर का एनवायरनमेंट हो गया सारा। सो दैट्स व्हाट इज नोन एज बाउंड्री बिटवीन अ सेल एंड द आउटसाइड वर्ल्ड। ओके, ये मैंने प्लांट सेल की बात की, अगर मैं एनिमल सेल की बात करूँ, सो यू कैन सी दैट नाउ सी, अब ये सिर्फ सेल मेम्ब्रेन रह गई, अब ये सेल हो गया, अंदर सारे ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट है, कंपोनेंट्स है, न्यूक्लियस प्रेजेंट है आपका, एंड बाहर का ये इन्वायरमेंट हो गया आपका, ठीक है। सो एनिमल सेल में सेल मेम्ब्रेन बाउंड्री होता है किसके बीच में, सेल एंड आउटसाइड वर्ल्ड के लिए। बट प्लांट सेल में सेल वॉल बाउंड्री होता है किसके लिए, किसके लिए, सेल मेम्ब्रेन एंड द आउटसाइड वर्ल्ड। ये बात ध्यान रखना क्लास। द सेल मेम्ब्रेन रेगुलेट्स विच मॉलिक्यूल विल पास थ्रू द सेल एंड विच मॉलिक्यूल कैन नॉट पास थ्रू द सेल, कैन नॉट पास थ्रू द सेल। ना अब सेल मेम्ब्रेन क्या करते हैं, ये चेक करते हैं कि कोई क्या चीज़ अंदर आएगी और क्या चीज़ बाहर जाएगी, ठीक है। दैट्स वाई इट इज़ नोन एज अ सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन, कि सिलेक्शन कर रही है कि क्या चीज़ अंदर आएगी और क्या चीज़ बाहर रहेगी। तो इसीलिए यहाँ पे वर्ड आया है रेगुलेट। द सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ लिपिड्स लाइक कोलेस्ट्रॉल एंड प्रोटीन्स। सेल मेम्ब्रेन आउटर मोस्ट लेयर है एनिमल सेल के लिए एंड सेकेंड लेयर है प्लांट सेल के लिए। अब सेल मेम्ब्रेन को हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। तो डोंट गेट कन्फ्यूज, अगर कोई पूछे कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन सेलेक्टिवली परमिएबल क्यों है या सेल मेम्ब्रेन सेलेक्टिवली परमिएबल क्यों है। सेलेक्टिवली परमिएबल मीन्स परमिएबल की परमिशन प्रोवाइड कराते हैं, सेलेक्टिवली कि किसी किसी को सेलेक्ट करके ही परमिशन देगा अंदर बाहर जाने की। नाउ यू कैन सी द डायग्राम, सी एनिमल सेल में सिंगल लेयर बनी हुई है, दिस सिंगल लेयर इज योर सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। प्लांट सेल में दो लेयर्स बनी हुई है, एक ब्लू कलर की एंड एक मस्टर्ड कलर की। दिस ब्लू कलर लेयर इज योर सेल मेम्ब्रेन, बट मस्टर्ड कलर लेयर इज योर सेल वॉल, क्लियर है। आप बाकी चीज़ों पे मत जाइए, अभी सिर्फ कवरिंग देखिए। एनिमल सेल में सिंगल कवरिंग है, दैट इज ब्लू कलर, दैट इज अ सेल मेम्ब्रेन, और प्लांट सेल में दो कवरिंग है, दैट इज ब्लू सेल मेम्ब्रेन एंड मस्टर्ड कलर इज योर सेल वॉल। तो दिस इज अ मेजर डिफरेंस बिटवीन प्लांट सेल एंड एनिमल सेल। सो वॉट वी हैव स्टडीड टूडे इज न्यूक्लियस, स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस, सेल वॉल एंड सेल मेम्ब्रेन। सो मैंने आपसे एक लास्ट स्टूडियो में कुछ क्वेश्चंस पूछे थे, हाउ प्लांट्स आर डिफरेंट फ्रॉम एनिमल्स। द फर्स्ट क्वेश्चन इज हाउ प्लांट्स आर डिफरेंट फ्रॉम एनिमल्स। द मेजर डिफरेंस इज कि प्लांट के पास सेल मेम्ब्रेन नहीं, सेल मेम्ब्रेन आउटर मोस्ट कवरिंग की तरह नहीं होती। एनिमल्स के पास आउटर मोस्ट कवरिंग में सेल मेम्ब्रेन होती है, प्लांट्स में आउटर मोस्ट कवरिंग में क्या होता है, सेल वॉल होती है। सेकेंड क्वेश्चन इज हु डिस्कवर्ड द फर्स्ट सेल, फर्स्ट सेल किसने डिस्कवर किया था, दैट इज रॉबर्ट हुक। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट यू नीड टू आंसर इज व्हाई इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन नोन एज सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन क्यों बोलते हैं, आप मुझे इसका आंसर देंगे। एंड क्लास प्लीज़ कॉपी द नोट्स एज गिवन इन द वीडियो प्रॉपरली। दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू।